हाय दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में कोई भी रार रार फाइल रहती है और डैमेज फाइल दिखाता है वो एक्सट्रैक्ट नहीं होता है, या जिप फाइल भी है वो एक्सट्रैक्ट नहीं हो रहा है, तो उसका सलूशन बताऊंगा क्या करना पड़ेगा। ये देखिए, मेरे पास एक रार फाइल है जो कि डैमेज दिखा रहा है, ओपन नहीं हो रहा है, एक्सट्रैक्ट नहीं हो रहा है। ये रार फाइल के साथ में भी और जिप फाइल के साथ में भी ऐसा प्रॉब्लम होता है। आप इसको चाहे बिन जिप में एक्सट्रैक्ट करें या बिन रार में, तो भी ये डैमेज ही दिखाता है। तो इसका सलूशन इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये देखिए ओपन भी कर रहे हैं तो भी डैमेज दिखा रहा है, और एक्सट्रैक्ट भी कर रहे हैं तो एक्सट्रैक्ट भी नहीं हो रहा है, डैमेज ही दिखा रहा है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक सॉफ्टवेयर है जो कि 7zip करके नाम है उसका। तो उस सॉफ्टवेयर के जरिए हम लोग इसको रिकवर कर सकते हैं। ये देखिए, क्रोम पे ये 1 या 2 MB का फाइल है, सॉफ्टवेयर है। ये देखिए 7zip डाउनलोड करके एंटर करेंगे यहाँ पे। इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है हम लोग को। तो इसके थ्रू हम लोग एक्सट्रैक्ट करेंगे तो वो फाइल रिकवर हो जाएगी। ये देखिए, ये इसकी साइट है, डाउनलोड 7zip। ये देखिए यहाँ पे आप अपने विंडोज के हिसाब से, जो भी विंडोज है तो उसके हिसाब से डाउनलोड कर लीजिए एक EXE फाइल। ये देखिए मेरा 64 बिट है तो मैं अभी डाउनलोड पे लगाया। ये देखिए कितने MB की फाइल है, 1413 KB का फाइल है। ये छोटा सा फाइल है। तो इसको इंस्टॉल करेंगे हम लोग 7zip के नाम से। ये देखिए अभी मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ इसको। कोई भी जिप फाइल हो या रार फाइल हो, कोई भी डैमेज दिखा रहा है तो आपका फाइल रिकवर हो सकता है इसके थ्रू, 7zip के थ्रू एक्सट्रैक्ट करेंगे तो। ये देखिए टाइम भी नहीं लगा, इंस्टॉल हो गया। फिर अभी क्या करेंगे, इंस्टॉल हो गया वो जिप फाइल। अभी इसको ये देख लीजिए, यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ मैं। देखिए एक्सट्रैक्ट करके मैं पहले देख लेता हूँ। ये देखिए डैमेज फाइल दिखा रहा है, बिन रार में मैं एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ तो डैमेज दिखा रहा है। अभी यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे 7zip एक्सट्रैक्ट फाइल करेंगे। ये देखिए यहाँ पे जहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट करना है वहाँ पे करेंगे। मैं डेस्कटॉप पे दिखा रहा है तो मैं सिंपल ओके करूँगा, डेस्कटॉप पे मैं करूँगा। ये देखिए एक्सट्रैक्ट हो गया है, फाइल रिकवर हो गया है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ये मेरा फाइल टैली का बैकअप है, टैली की फाइल है। ये देखिए इसके लिए ऐसा दिखा रहा है मेरा। तो आपका कोई भी हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, कोई भी एक्सेल फाइल, वर्ड फाइल, कैसा भी फाइल हो, अगर वो रार और जिप में है तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है आपका। ओके, कुछ भी नहीं करना है, 7zip इंस्टॉल करके एक्सट्रैक्ट करना है 7zip के थ्रू। ये देखिए। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।